सब्सक्राइब कीजिए तुषार डिजी चैनल को और इस बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट कार वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं तुषार और लेकर आया हूं आपके लिए एक नया वीडियो। जी हाँ दोस्तों, आज हम लोग देखने वाले हैं फ्लिप की सेंट्रल लॉकिंग सिस्टम। करेंगे इसकी अनबॉक्सिंग, जानेंगे इसके प्राइस के बारे में। तो देखते रहिए मेरे साथ ये वीडियो। स्वागत है आपका तुषार गुरुजी चैनल पे। दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं, ये है मेरे पास में आरडी कंपनी का सेंट्रल लॉकिंग सिस्टम, जिसके साथ में आपको मिल जाता है फ्लिप की का ऑप्शन। जी हाँ दोस्तों, आरडी कंपनी काफ़ी बढ़िया कंपनी है। ये ऑटो एसेसरीज आपको प्रोवाइड करती हैं। आरडी कंपनी इस सेंट्रल लॉकिंग सिस्टम में आपको दोस्तों 3 इयर्स की वारंटी प्रोवाइड करती हैं। यदि सेंट्रल लॉकिंग सिस्टम में अगर कुछ भी खराबी आती है तो ये उस प्रोडक्ट को रिप्लेस करके आपको दे देती हैं। तो चलिए करते हैं इस सेंट्रल लॉकिंग सिस्टम की अनबॉक्सिंग और देखते हैं इसमें आपको क्या क्या चीज़ें मिलती हैं। तो दोस्तों हम लोगों ने इसकी अनबॉक्सिंग कर ली है और यहाँ पर आप देखिए, जैसे मैंने आपसे कहा था, आरडी कंपनी की एग्जिस्टिंग रेंज प्रोडक्ट और भी हैं जो आपको मिल जाते हैं, जैसे कि पावर विंडो, चार्जर एक्सेट्रा। चलिए यहाँ पर अभी देखते हैं। तो यहाँ पर आपको फर्स्ट ऑफ ऑल सेंट्रल लॉकिंग सिस्टम का जो मेन चीज़ है वो है ये गन, जो कि आपके डोर्स के ऊपर लगती है और इसी के थ्रू जो हमारा गेट है लॉक अनलॉक होता है। ये एक प्रकार की एक मोटर है दोस्तों, जिसे हमें कार के डोर्स के ऊपर इंस्टॉल करना होता है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको देखिए तो ये मिल रहा है आपको एक सायरन। जब भी आप रिवर्स गियर डालेंगे या फिर सेंट्रल लॉकिंग की से की प्रेस करेंगे लॉक अनलॉक का, तो इससे आवाज़ आएगी। इसके अलावा दोस्तों ये है हमारे पास में रिले। ये एक ब्रेन कहा जाता है सेंट्रल लॉकिंग सिस्टम का, जो कि सभी डोर्स को सिग्नल्स देता है कि कौन सा डोर आपको ओपन करना है, कौन सा नहीं करना है, लॉक करना है, अनलॉक करना है। तो ये पर्टिकुलरली ये रिले किट कहलाती है। यहाँ पर आप देखिए तो ये फ्लिप की के साथ में आपको मिलेगी। इसके अलावा दोस्तों इस आरडी कंपनी के किट में आपको एक सिंपल जो नॉर्मल हमारा रिमोट होता है वो मिलता है। ब्लैक कलर का, काफ़ी स्टाइलिश है। क्रोम फिनिशिंग के साथ में आपको ये मिल रहा है। इसके अलावा दोस्तों आपको ये जो रिमोट है ये तो मिलेगा ही, और जो हमारा आरडी कंपनी का फ्लिप की रिमोट है वो भी मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप देखिए जो टॉप इन एंड वेरिएंट होते हैं उसमें आपको ये फ्लिप की मिलती है। तो आप चाहे तो अपनी बेस वेरिएंट कार के अंदर ये सेंट्रल लॉकिंग सिस्टम लगवा सकते हैं, जिसमें आपको फ्लिप की का ऑप्शन मिल जाता है। दोस्तों इसमें आपको जो अपनी कार की वो बनवानी होती है और यहाँ पर फिट करवानी होती है, तो वो ईज़िली बन जाती है। और काफ़ी बढ़िया लुक है इसका, काफ़ी अच्छा रिमोट है ये, और काफ़ी बढ़िया प्रोडक्ट भी है आरडी कंपनी का ये। तो यदि आप अपनी कार के अंदर इसे इंस्टॉल करवाना चाहते हैं तो बढ़िया करवा सकते हैं। इसमें आपको फ्लिप की रिमोट का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि आपको सभी टॉप वेरिएंट्स कार्स के अंदर देखने को मिलता है। इसके अलावा दोस्तों जैसे कि मैंने आपसे कहा था, ये होती है मोटर, जिसे हमें अपने कार के डोर्स पे ऊपर इंस्टॉल करना होता है। इसके फ्रंट में एक रॉड लगती है दोस्तों, जो कि डोर को ओपन और क्लोज करती है। ये मोटर काफ़ी बढ़िया क्वालिटी की बनी हुई है दोस्तों, इसमें कोई भी खराबी नहीं होती है। इसके अलावा दोस्तों हम लोग देखें तो यहाँ पर आरडी कंपनी आपको पूरी वायरिंग किट प्रोवाइड करती है। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, ये इस पूरी वायरिंग किट जो कि आपकी कार के अंदर इंस्टॉल होती है वो भी आपको इस किट के अंदर मिल जाती है। इसकी खास बात दोस्तों ये है कि इसमें आपको आरडी कंपनी सारे कपलर्स देती है, जिसके थ्रू आप इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं। दोस्तों इसके अलावा यहाँ पर आपको ये देखने को मिल रहा है स्कॉच क्लिप। ये स्कॉच क्लिप काफ़ी यूज़फुल होती है दोस्तों। इसके थ्रू जब भी आप गाड़ी के अंदर वायरिंग्स इंस्टॉल करते हैं तो इसका इस्तेमाल करना ज़रूरी होता है दोस्तों, ताकि जो हमारे कंपनी के वायर्स है वो कट ना हो। तो ये स्कॉच क्लिप काफ़ी बढ़िया है। इसको आप 2 वायर्स को कनेक्ट करने के लिए इस्तेमाल कर कर सकते हैं। इससे हमें किसी भी वायर को कट करने की ज़रूरत नहीं होती है। इसके अलावा दोस्तों ये जो गन के ऊपर फ्रंट में लगने वाली रॉड, जिसे हम लोग इंस्टॉल करते वक्त लगाते हैं, ये गन के सामने में इस तरह से इंस्टॉल हो जाती हैं और उसके बाद हम इसे डोर्स पे इंस्टॉल कर देते हैं।
इसके अलावा दोस्तों ये है हमारे डोर्स के जो ड्राइवर साइड के जो डोर्स है उसके ये सेंसर हैं। यदि कोई भी अदर की से आपकी कार को ओपन करने की कोशिश करता है तो इसमें अलार्म बजने लगता है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आप देखें तो आरडी कंपनी का 3 इयर्स वारंटी कार्ड आपको यहाँ पर मिल जाता है, जिसमें आपको अब कभी फ्यूचर में प्रॉब्लम होती है तो इस कार्ड के थ्रू आप प्रोडक्ट को ठीक करवा सकते हैं या रिप्लेस करवा सकते हैं। तो दोस्तों ओवरऑल ये है हमारी आरडी कंपनी का लेटेस्ट फ्लिप की सेंट्रल लॉकिंग सिस्टम, जो कि 3 इयर्स की वारंटी के साथ में आपको मिलता है। इसके प्राइस की मैं बात करूं दोस्तों तो ये किट आपको 3500 रुपीज़ में मिल जाता है विद इंस्टॉलेशन। इसमें 200 का चार्ज आपको दोस्तों फ्लिप की बनवाने का लगता है, तो टोटल 3700 रुपीज़ में आप ये सेंट्रल लॉकिंग सिस्टम को अपनी कार के अंदर इंस्टॉल करवा सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों ये सेंट्रल लॉकिंग सिस्टम किस कार में इंस्टॉल होगा। तो दोस्तों आपकी हैचबैक कार या सेडान कार इनमें तो ये इंस्टॉल हो ही जाएगा। इसके अलावा हमारे पास में 5 डोर्स का भी आता है, जैसे बोलेरो, स्कॉर्पियो कार हो गई, उसमें भी ये इंस्टॉल हो जाता है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए गुड बाय।